वेलकम टू माजिद साइंस। आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल माजिद साइंस में। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्रेस द बेल आइकन। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड कमेंट जरूर करिएगा। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल माजिद साइंस में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं साइंस के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि अक्सर कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, BGR34 किस रोग से संबंधित है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, कैंसर से, मधुमेह से, तपेदिक से या टाइफाइड से। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कैंसर से। BGR34 का संबंध कैंसर से है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुर्वेदिक पौधा अश्वगंधा का वैज्ञानिक नाम क्या है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, ओसिमम टैनिफ्लोरम, कुरकुमा लोंगा, विथेनिया सोमनीफेरा या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी कुरकुमा लोंगा आयुर्वेदिक पौधा अश्वगंधा का वैज्ञानिक नाम है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रसिद्ध वैज्ञानिक टेसी थॉमस किस क्षेत्र से संबंधित है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, प्रतिरक्षा से, चिकित्सा से, IT से या जैव प्रौद्योगिकी से। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी प्रतिरक्षा से। भारत की प्रसिद्ध वैज्ञानिक टेसी थॉमस प्रतिरक्षा क्षेत्र से संबंधित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब हुई थी? हमारे पास फोर ऑप्शन है, 1973 में, 1972 में, 1942 में या 1954 में। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी 1954 में भारतीय परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना हुई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेस्कोग्राफ क्या है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, पौधों की वृद्धि मापने वाला यंत्र, वर्षा की गति मापने वाला यंत्र, धूप की तीव्रता मापने का यंत्र या ध्वनि की गति मापने वाला यंत्र। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी क्रेस्कोग्राफ पौधों की वृद्धि मापने वाला यंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे अग्निपुत्री के नाम से जाना जाता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, टेसी थॉमस को, सरोजिनी नायडू को, मदर टेरेसा को या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी टेसी थॉमस को अग्निपुत्री के नाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय पूरा वनस्पति विज्ञान का जनक माना जाता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, बिरबल साहनी को, फूलचंद्र राय को, जगदीश चंद्र बोस को या शांति स्वरूप को। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी बिरबल साहनी को पूरा वनस्पति विज्ञान का जनक माना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाइरोट्रॉन क्या है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, कैंसर की औषधि, अत्याधुनिक मिसाइल तकनीक, रैखिक पुंज निर्वात नलिका या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी जाइरोट्रॉन रैखिक पुंज निर्वात नलिका है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्योबायोलॉजी क्या है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, अति निम्न ताप पर जीव विज्ञान का अध्ययन करना, अति उच्च ताप पर जीव विज्ञान का अध्ययन करना या यह दोनों या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कार्योबायोलॉजी अति निम्न ताप पर जीव विज्ञान का अध्ययन कहलाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, सहसंयोजी बंध, विद्युत संयोजी बंध, समन्वयक उप सहसंयोजकता या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी समन्वयक उप सहसंयोजकता सोडियम क्लोराइड में होती है। सोडियम क्लोराइड का फॉर्मूला है NaCl। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लेवर सेवर के नाम से किसे जाना जाता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, टमाटर को, बैंगन को, सलजम को या उपरोक्त सभी को। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी टमाटर को फ्लेवर सेवर के नाम से जाना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य का मात्रक क्या है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, जूल, न्यूटन, वाट, डाइन। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कार्य की अक्षमता जूल है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष की इकाई है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, दूरी की, समय की, प्रकाश तीव्रता की या द्रव्यमान की। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, चंद्रमा का, प्रकाश की चमक का, प्रकाश वर्ष का या अधिवर्ष का।
दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी प्रकाश वर्ष समय का मात्रक नहीं है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ल्यूमेन किसका मात्रक है। हमारे पास फोर ऑप्शन है ज्योति फ्लक्स का, ज्योति तीव्रता का, दोनों का या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का खालिस्तान होता है, यानी समान गति होती है, समान त्वरण होता है, समान वेग होता है या समान बल होता है। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का समान त्वरण होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है रॉकेट खालिस्तान के सिद्धांत पर कार्य करता है। हमारे पास फोर ऑप्शन है ऊर्जा के संरक्षण पर, बर्नौली प्रमेय के आधार पर, संवेग संरक्षण पर या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी रॉकेट संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है शरीर का वजन सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है। हमारे पास फोर ऑप्शन है पृथ्वी की सतह पर, ध्रुवों पर अधिकतम होता है, विषुवत रेखा पर अधिकतम होता है या मैदान की तुलना में पहाड़ियों पर अधिक होता है। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी शरीर का वजन ध्रुवों पर अधिक होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पास्कल किसकी इकाई है। हमारे पास फोर ऑप्शन है वर्षा की, तापमान की, दाब की या उपरोक्त सभी की। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी पास्कल दाब की इकाई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय न हो। यह न्यूटन की गति का कौन सा नियम है। हमारे पास फोर ऑप्शन है न्यूटन की गति का प्रथम नियम, न्यूटन की गति का द्वितीय नियम, न्यूटन की गति का तृतीय नियम या गैलीलियो की गति का नियम। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी न्यूटन की गति का फर्स्ट नियम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आधुनिक रासायनिक शास्त्र का जनक किसे माना जाता है। हमारे पास फोर ऑप्शन है रदरफोर्ड को, ओटो होन को, मेंडलीव को या एंटोनी लवोसियर को। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी एंटोनी लवोसियर को आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक माना जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है द्रव अवस्थाओं के अधिकतम कितनी संख्या हो सकती है। हमारे पास फोर ऑप्शन है 4, 2, 5 या परिवर्तनशील। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी द्रव अवस्थाओं की अधिकतम 5 संख्या हो सकती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हवा एक है यानी हवा किसका मिश्रण है। हमारे पास फोर ऑप्शन है शुद्ध मिश्रण, केवल यौगिकों का मिश्रण, केवल तत्वों का मिश्रण या तत्वों और यौगिक दोनों का मिश्रण। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी हवा तत्व और यौगिक दोनों का मिश्रण है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी परमाणु के पलम पुंडिंग मॉडल किसके द्वारा दिया गया था। हमारे पास फोर ऑप्शन है एंटोनी लवोसियर के, जे थॉमसन के, अर्नेस्ट रदरफोर्ड के या रॉबर्ट बोयल के। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी जे थॉमसन द्वारा परमाणु के पलम पुंडिंग मॉडल दिया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को क्या कहते हैं। हमारे पास फोर ऑप्शन है रेडियम, प्रोटियम, ट्राइटियम या ड्यूटीरियम। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी ट्राइटियम हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को कहते हैं। दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा माजिद साइंस को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।